चलते हैं, इसको ना उतरवा के आते हैं। रुक जा दूध और पंडू। पहले हालांकि लकड़ी वकड़ियाँ थी लेकिन स्कूल से लेने आए थे, उसके बाद जो है मैंने ये वाली एक और ले ली है। इसका जो आपको बताता हूँ क्या करना है। हमने पप्पी की ले ली है मैंने। तो मैं पीछे दरा पर है बाबा जी ने। एक दीवारें 2 नंबर है सारी, ये जरा सा लगाओ सुराख हो जाता है। ओ ये लगता है इस बिल्डिंग में ना मटेरियल अच्छा नहीं है, क्योंकि जो अच्छी बिल्डिंग होती है ना गाइस, उसमें ना बहुत जोर लगता है सुराख करने के लिए ना। दो तीन तो अब्बा बोल रहा था ये सुराख नहीं कर पाएगा, उसको क्या पता कि मैंने सऊदी अरब में काम ही यही किया था। बिजली का काम जब करते थे सारा दिन। अच्छा, जब मैं पैदा हुआ था तब आप सऊदी में ये काम करते थे? अभी सऊदी का काम आया शुरू हुआ है। बाबू जाने वैसे तो मैं बाल निकला हुआ होता है, अब बाल निकलने की हिम्मत ही नहीं होनी। डरा हुआ है ना कि शायद से हमें कोई मार ना दे। 1 2 3 4 चार हो गए। नहीं हट जाओ। हेलीकॉप्टर अच्छा वीडियो ज्यादा जरूरी है या हेलीकॉप्टर? हेलीकॉप्टर देखने से ज्यादा पैसे आते हैं। अभी हुक लगाने, हुक के लिए ना ये पहले जो प्लास्टिक है ना ये इसके अंदर लगाएंगे, फिर ये हुक लगाएंगे। फिर रुक जा तेरा काम कर रहा हूँ मैं। कल वो अंकल ने तरपाल लगाई ना, उसको देखकर मैं सीख गया था। उसको पैसे तो भरे थे लेकिन ये है कि लगाना सीख गया हूँ। हाँ चलो, एक फायदा हो गया। 2500 का एक फायदा हो गया। चलो 2 फायदे हो गए। नहीं देखो, रुको, 2-3 फायदे। छोटा कारीगर देखो मेरे साथ, नीचे दिखा, छोटे कारीगर को दिखा। ये देखो, ये दूसरा छोटा, ये छोटा गाड़ी कारीगर है। बाप जाने अभी वीडियो बन रही थी ना, पता नहीं क्या हुआ था, वो पूरी वीडियो ना दिख ही नहीं रही थी, ब्लैक हो गई थी। लगता है वो गर्मी की वजह से। इसको संभालो टॉमी को। तो ना मैंने तरपाल को ये देखें यहाँ पर ना हुक वगैरह लगा के ना सारा ऐसे कर दिया। अभी जो ना मेरे पास इसको यूं करने का वो नहीं है, तो मैं पता क्या सोच रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ ये जो बड़े पत्थर नहीं पड़े हुए, यहाँ से रस्सी बांध के ना इधर जो ना ऐसे रख देता हूँ, तो बस सही है। क्योंकि हमें पप्पी को देना, हमें खुद को, तो वैसे अगर करते ना ऊपर हो जाएगा, थोड़ा ऊपर भी हो जाएगा, और जो ना यहाँ पर ना पत्थर रख देते हैं और एक जो ना उसके अंदर रस्सी बांध देते हैं, तो कुछ ना कुछ गुजारा हो जाएगा। ये तो अभी जो ना ये देखें ज़बरदस्त काम हो गया। इसके नीचे अभी हम लोग खुद भी बैठ सकते हैं। ये देखो ठंडा चिल माहौल हो गया। अब पप्पी मुझे दुआई देगा। एक तो इसका ये वाला घर है, ऊपर से इसके लिए ये हो गया, तो बिल्कुल चिल माहौल हो गया, ज़बरदस्त माहौल हो गया। शुक्र है, चलो ये भी अच्छा हो कि मेरा दिमाग चले कि मैं क्या करूँ। पप्पी अब खुश है? रुक जा दूध और पंडू। पहले हालांकि लकड़ी वकड़ियाँ थी लेकिन इससे इतना काम नहीं चला था जितना ये तरपाल ने कर दिया। क्योंकि ये देखो ना अभी पूरी आ गई है। चलो ये है कि अभी अबू वाला रूम भी ठंडा हो जाएगा। तो बस ये है कि अभी ये देखो एक रस्सी मैंने यहाँ बांध दी है, दूसरी उस पत्थर में बांध दी है, तो अभी ये देखो ये सीन हो गया। चिल मोड हो गया गाइस। पप्पू हो गया। थैंक यू पप्पी। पप्पी जो ना मेरे लिए दुआएं करते हैं और मैं इसके लिए थोड़ा सा खर्चा करता रहता हूँ। तो ये सीन है, हम सब मिल के आगे चलेंगे। चलो आगे चलते हैं अभी। तो जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो कैसे आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अच्छा, जितने भी आगे घंटे में चल तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। जो रूटीन होगी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। और अभी जो ना शाम के ना
5:30-6 बजने वाले हैं। तो अभी मौसम ठंडा हो गया है, तो अभी मैंने क्या करना है कि काम शुरू करना है फिर से। काम से मतलब ये सामान वगैरह उठाना है, और सबसे पहले मैंने वेल्डिंग वाले के पास जाना है। जो मेरे काउंटर है ना, उसकी बैक चढ़ के लिए हम लोग ना वो कटवा के लाए थे पीछे की साइड पे यार चादर, तो वो उसके अंदर फिक्स करानी है। अगर वो करके दे तो ठीक है, तो फिलहाल ऐसे ही रख देंगे। और बाकी जो है ना क्या बोलते हैं, और अभी सुजुकी वगैरह मंगवा के ना ये सामान वहाँ पे जाके शिफ्ट करते हैं, और वहाँ पे सफाई भी करते हैं। और जो ना क्या बोलते हैं, कल या आज रात में ना, आज के दिन ही कोई ढूंढते कोई मौलाना साहब जो वहाँ पर ना कुरान खानी भी कर लेंगे। छोड़ देखो, सलाम करो। आप कैसे हो और क्या हो रहा है आजकल ज़िंदगी में? हाँ, पिटाई हो रही है। क्यों? आवाज इसीलिए नहीं निकल रही है। किसने मारा है? मम्मा ने? ये दांत दिखा। कमजोर। चलो अभी छुट्टियां होने वाले हैं भाई इनकी। पहले से छुट्टियों के लिए पहले से छुट्टियां हो जाएंगी, फिर 1.5 छुट्टियों का 2-2.5 महीने ये हमारा सर खा जाएंगे, घर पे बैठेंगे। छुट्टी का क्या फायदा? उनने पहले सिफाई दे लिया, वो पूरी करनी है, और भी कुछ देना है। वेरी गुड, ये तो अच्छी बात और क्या दिए? फाइल दिया और पता नहीं क्या क्या दिया। हाँ तो सही है ना, तुम लोग क्या बोलते हैं कि छुट्टियों में कुछ भी ना दे तुम लोगों को, बस जो ना। बिल्कुल फारिग। हाँ। ये ना छुट्टियां सिर्फ स्कूल की होंगी, ट्यूशन और मदरसा तो जाते रहोगे। नहीं, वहाँ के भी छुट्टियां- मदरसा भी जाएगा, ट्यूशन भी जाएगा। मैं सोचूंगा तुम्हें ना दिन के टाइम किस जगह पे सफाई पे भी लगा दूँ, वहाँ पे सफाई का काम भी लगा दूँ, ताकि कुछ पैसे भी आते रहे अर्निंग। जो इधर लगा रहा हूँ ना तुम्हारे बच्चों को, कुछ कमा के देना। बाबा के साथ करना, ताकि बाबा से फिर पैसे मिलेंगे, तनख्वाह लेना। अभी तो दो। अभी किस पप्पी के पास पप्पी जो ना अभी मज़े मारे, खा पी रहा है, ऊपर इसका घर बना हुआ है। तो ये है कि अभी सुकून में है। बादल बादल बन रहे क्या? नहीं अल्लाह खैर करेगा। ये कि रस्सी थोड़ी कमज़ोर है, इतनी भी कमज़ोर नहीं है, अल्लाह खैर करेगा। ये है कि पप्पी का सेटअप जो ना प्यारा हो गया, पप्पी ने दिल खुश किया वो, बस ये है। चल भी अंदर चलो। मीर, ओए मूसा इधर आओ, उठ के आओ, चलो चल के आओ। मूसा उठ के आओ, उठो उठो, ऐसे नहीं। ओ लगता है हाँ मुस्तफा साहब, चलो रुको दिखाओ। छोड़ मूसा को, मूसा मूसा आजा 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 मेरी बकरी, आ जाओ ये देखो। ए मीर तू मूसा मूसा यार उठो सही, उठो चलो चलो। उठता नहीं है, गोली की तरह चाबी भरी हुई है, अभी गोली हो रहा है। आजा मूसा आजा आजा, वो देखो माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। मूसा इधर आ, मूसा मूसा इधर आ, आजा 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 मूसा, आजा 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 मूसा, आजा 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 मूसा, घूम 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 घूम, गिरना नहीं, आजा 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 भाई आ जाओ। देखो गाइस ये माशाल्लाह पूरा सीखी है। ओए यार ओए यार, ये देखो भाई, ओ भाई साहब मूसा स्टंट कर रहा है भाई, ये देखो भाई। ए मेरी बस वो भी किया। हाँ हुई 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 हुई। मूसा क्लैपिंग करो। हाँ ये मैं सुजुकी वाले को बुलाया था, काउंटर वगैरह सारा कुछ मेरे पास घर के पास पड़ा था ना, यहीं पे एक जगह पे रखा हुआ था। तो वो सारा उठाते हैं, रखते हैं इसके अंदर मशीनें वगैरह, और वहाँ पे ना शिफ्ट करते हैं सामान को। तो काउंटर वगैरह हमने रख लिया उधर सुजुकी पर, लोडर पर। और अभी जो ना ये मशीन वगैरह घर पे रखी थी ना, ये भी रखते हैं इसके अंदर। तो यहाँ पर सारा सामान हमने रख दिया और अभी चलते हैं इसको ना उतरवा के आते हैं। सामान अभी उतारा, और ये देखें यहाँ पर इन्होंने क्या कर दिया, गंद कर दिया। तरपाल जो मैंने कल न्यू लगवाई थी ना, उसका ये क्या कि वो जो गंद है पानी वाली इधर पीछे लाते हैं। तो इन्होंने क्या किया, बैक साइड से मारने और पूरी फाड़ दी इन्होंने, और हवा से जो फटती इन्होंने गाड़ी से उड़ा दी। अभी क्या बोलें यार, नहीं लगवाई थी कल मैंने। चलो